ये देखिए छोटू के पास कितने सारे खिलौने हैं। ओहो ये देखो बच्चों, ये इसके पास तो ये जेसीबी भी है, और ये देखो ये छोटे छोटे ट्रैक्टर है और ट्रेन, और ये देखो पुलिस की गाड़ी भी है, और ये ट्रैक्टर भी है। ओहो ये देखो ये छोटू है। ओ ये देखिए कितने सारे। अरे छोटू आप क्या बना रहे हो ये? ट्रेन। ओ छोटू देखो कितनी बड़ी ट्रेन बनाने वाला है, और ये देखो इसके पास कितने सारे ब्लॉक्स है। ओहो छोटू ये देखो कितनी बड़ी ट्रेन बन गई है छोटू की, दिखाओ। ये देखो ओहो छोटू की कितनी बड़ी ट्रेन बन गई है। ओहो ओ ये देखिए छोटू की कितनी बड़ी ट्रेन बन गई है। छोटू और क्या बनाने वाले हो? ओ छोटू अभी हाँ इन ब्लॉक्स का घर और बनाने वाले हैं। ओहो ये देखिए ओ छोटू तो घर बना रहा है। यहाँ पर देखो छोटू कितना बड़ा घर बनाओगे? ये देखिए छोटू अभी हाँ घर बना रहा है। ओ छोटू बहुत ही बड़ा घर बनाने वाला है। ओ ये देखिए ये ट्रैक्टर यहाँ पर ये देखो ब्लॉक्स लेके आ रहा है। चलो चलो इस ट्रैक्टर को यहाँ पर खाली करते हैं छोटू के लिए घर बनाने के लिए। छोट और ये देखो और लेके लेने चले गया है ये। ओ ये देखिए छोटू ने घर बना दिया है ब्लॉक्स का। वो हो छोटू आपने घर बना दिया है। ओ और ये देखिए छोटू के पास छोटे छोटे ट्रैक्टर भी है, और ये वाला ट्रैक्टर और ये वाला ट्रैक्टर ये देखिए, और ये इसके पास तो ये ट्रेन भी है, और ये देखो ये पुलिस की गाड़ी। ओहो ये और ये देखो ये ट्रैक्टर है। वाह और ये जेसीबी भी है। छोटू इतने सारे खिलौने कहाँ से लेके आए हो आप? बाजार से। बाजार से लेके आए हो? और ये देखो छोटू की कितनी बड़ी ट्रेन है। ये देखो हो ये देखो कितनी बड़ी ट्रेन। छोटू इतनी बड़ी ट्रेन बना दिया आपने तो देखो छोटू से भी बड़ी ट्रेन है ये तो। ओहो ये देखिए, और ये देखिए छोटू चला रहा है इस कितनी बड़ी ट्रेन को। ये देखो कितनी बड़ी ट्रेन है छोटू के पास तो। छोटू ये हाथी किसका है? तेरा ही हाथी। ओ छोटू के पास तो हाथी भी है। ये देखो लो आपका हाथी ये। वाह ये देखो। अरे छोटू आपने ये घर क्यों तोड़ दिया है? नहीं बनाया। अच्छा नहीं बनाया। ओ छोटू ने देखो घर को ही तोड़ दिया है। ये अच्छा नहीं बनाया है इसलिए। वाह ये देखो, अरे इसने तो घर को ही तोड़ दिया है। ओहो अब छोटू क्या करने वाले हो? दूसरा बनाऊंगा। दूसरा बनाओगे? और ओहो देखो छोटू और घर बनाने वाले हैं। चलो चलो इस ट्रैक्टर की सहायता से और लाते हैं ब्लॉक्स यहाँ से। ओ ये देखिए, अरे ये ट्रैक्टर ला रहा है ब्लॉक्स। वाह ये देखो, अरे यहाँ पर खाली कर देते हैं और लेके आते हैं ब्लॉक्स। ओहो ये देखो बच्चों, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। और ये देखो छोटू एक और घर बना रहा है कितना बड़ा। वाह और ये देखो इसकी मदद करने के लिए लगे हुए हैं सारे। वाह अरे छोटू ये क्या बना रहे हो आप? टावर। टावर। ओहो छोटू अब बहुत ही बड़ा टावर बनाने वाले हैं। ये देखो कितना बड़ा टावर बना दिया है। चलो चलो छोटू बनाओ और बड़ा ऊंचाई से। वाह ये देखिए बच्चों, अरे छोटू आप इस ट्रैक्टर में कहाँ पर लेके जा रहे हो इस टावर को? दूर। बहुत ही दूर लेके जा रहे हो। वाह ये देखो छोटू। वाह चलो चलो लेके जाओ इसे। वाह हो, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए।